साथियों, आज मेरी दीदी ने सोचा क्यों ना आज नई स्टाइल में भेलपुरी बनाई जाए। दरअसल साथियों, आज हमारे घर में मेरी नई नवेली भाभी आने वाली है और भैया उनको लेने चले गए हैं। पर मेरी भाभी को भेलपुरी बहुत पसंद है, तो माँ आकर दीदी से कहती है कि तू बहुत टेस्टी भेलपुरी बनाती है, क्यों ना आज नई दुल्हन के लिए भेलपुरी बना दे। तो मैं तो भाभी के आने से बहुत खुश हूँ, क्योंकि मुझे भाभी के आने से एक सहेली मिल जाएगी और उनके आने से मुझे काम करने में भी मदद मिलेगी। तो मैं लग जाती हूँ भाभी के लिए नई स्टाइल में टेस्टी सी भेलपुरी बनाने में। और देखो, बातों बातों में मेरी भेलपुरी बनने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले अपने माँ पापा की लंबी उम्र के लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो देखते हैं कौन कौन अपने माँ पापा को दिल से प्यार करता है। और लास्ट में दीदी ने तो बहुत टेस्टी सी भेलपुरी बना दी और इससे देखकर ही मेरे तो मुंह में पानी आ रहा था।